दुनिया भर के पुलिस दस्ते में कुत्तों को शामिल किया जाता है, ये बात तो हम सभी जानते हैं। लेकिन क्या आप ये बात जानते हैं कि चीन में गीज नाम के पक्षी को पुलिस दस्ते में शामिल किया जाता है। इन पक्षियों को पुलिस में शामिल करने से पहले कुत्तों की तरह इन्हें भी प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। पुलिस में शामिल होने वाले ये पक्षी काफी मददगार भी साबित होते हैं। इन पक्षियों की सुनने की क्षमता काफी ज्यादा होती है और इनकी नजर भी कुत्तों से तेज होती है। साथ ही इसकी आवाज भी काफी तेज होती है और खतरा महसूस होने पर ये काफी जल्दी आक्रामक भी हो जाते हैं। पुलिस वालों का मानना है कि कई मामलों में तो ये कुत्तों से भी बेहतर साबित होते हैं।